दोस्तों, आप अगर सर्दी जुकाम होते ही एंटीबायोटिक ले लेते हैं तो रुकिए, ये आदत आपको नुकसान पहुंचा सकती है। क्योंकि सर्दी जुकाम वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है जिसमें कि एंटीबैक्टीरियल काम नहीं करते। ये सिर्फ बैक्टीरिया को मारने का काम करते हैं। तो इसमें ये सिर्फ बैक्टीरिया को ही मारेंगे, वायरस को नहीं मारेंगे, और जब तक वायरस रहेगा तब तक इन्फेक्शन ठीक नहीं होगा। दूसरा, कई बार लोग इस एंटीबायोटिक थेरेपी का कोर्स पूरा नहीं करते, जिसकी वजह से बैक्टीरिया रेजिस्टेंट हो जाता है और अगली बार लगने वाला जुकाम या खांसी और भी ज़्यादा ताकतवर बन जाती है। तीसरा, अपनी मर्जी से एंटीबायोटिक लेने की वजह से आपको स्किन में रैशेज हो सकते हैं और आपको डायरिया या दस्त लगने की समस्या हो सकती है। चौथा, ज़रूरत से ज़्यादा एंटीबायोटिक आपके लीवर को डैमेज कर सकता है। इसीलिए किसी भी एंटीबायोटिक का इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह अनुसार ही करें। अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल करना ठीक नहीं होता।